شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد محترم حضرات و خواتین اللہ کی رحمتیں برکتیں ہم سب پر ہوں اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے اللہ ہم سب کو صحت امن سلامتی دنیا اور آخرت کی بھلائیوں سے نوازے اللہ بہت نوازنے والا ہے لیکن اللہ سے لینے کا آدمی کو ڈھنگ آنا چاہیے اللہ سے مانگنے کا طریقہ آنا چاہیے اللہ ہم سب کی دعاؤں کو قبول فرمائے آمین کل کے درس میں جو باتیں ہم نے پڑھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ غار ثور میں ہیں لیکن جب مشرکین کی تلاش ختم ہوئی تھوڑا باہر ماحول ٹھنڈا پڑا لوگ تھک گئے کہ اب ملنا مشکل ہے تو اس وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر رضی اللہ عنہ غار سے نکلے کہتے ہیں کہ غار سے نکلنے کے بعد نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم مسلسل رات بھر دن بھر دوپہر تک چلتے رہے کتنا رات بھر دن بھر دوپہر تک کیا ہے چلتے رہے تاکہ راستہ طے کیا جا سکے دوپہر کے وقت ایک بڑی سی چٹان نظر آئی پتھر کی بڑی سی چٹان کچھ مسطح تھی دھوپ وہاں نہیں پڑتی تھی تو ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارادہ کیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو لے جا کر وہاں کیا کریں کچھ دیر لٹا دیں تاکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں آرام کر سکے تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ میں نے اس جگہ اپنے ہاتھ سے برابر کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کچھ آرام کریں اور اس جگہ پر میں نے اپنی خمیص بچھائی اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ اللہ کے نبی آپ سو جائیں میں آس پاس کی حفاظت کر لیتا ہوں آپ سو جائیں گے تو آس پاس کیا ہے آپ کو معلوم نہیں ہوگا میں جاگتا ہوں آپ سو جائیں رات بھر کے تھکے ہوئے ہیں دن بھر دوپہر تک چلے ہیں آپ سو جائیں تو دیکھا کہ جہاں ہم لوگ سونے کے لیے گئے وہی ایک چرواہا بکریاں لے کے آ رہا تھا تو وہ بھی یہ چاہ رہا تھا کہ یہاں آرام کرے یہ جو بڑی چٹان ہے دھوپ ذرا کم پڑتی ہے تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے کہا اچھا ٹھیک ہے وہ جب آئے گا قریب تو اس سے بات کریں گے لیکن جب وہ قریب آیا تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس سے کہا کہ تم کس کے آدمی ہو یعنی مکے کی طرف کے ہو یا مدینہ کی طرف کے ہو تو اس نے کسی چیز کا ذکر کیا لیکن انہوں نے یہاں نہیں کیا تو بعد میں ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا دونوں بھوکے بھی تھے کہ تمہارے بکریوں میں کچھ دودھ ہے تو آدمی پوچھ کر لے سکتا اگر کھانے کے لیے آدمی بھوکا ہے سامنے والے سے پوچھ کے لے سکتا ہے ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا تو اس چرواہے نے شپر جو چرواہا تھا اس نے کہا کہ دو سکتا ہوں میں دودھ نکال کر آپ کو دے سکتا ہوں تو اس نے ایک بکری پکڑی اور میں نے کہا کہ بکری کے تھن کو ذرا مٹی سے بالوں سے صاف کر لو اس لیے کہ دودھ کون پینے والے ہیں اللہ کے نبی پینے والے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم اور اس کے بعد ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میرے پاس ایک چمڑے کا جگ تھا وہ زمانے میں جگ سارے چمڑے ہی کے آتے تھے اور میں نے رکھ لیا تھا کہ اللہ کے نبی وضو بنائیں گے تو میں نے اس چمڑے کی جگ میں میں نے دودھ بھرا اور اللہ کے نبی سو رہے ہیں اور مجھے گوارا نہیں ہوا کہ میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جگاؤں تو میں دودھ لیے کھڑا رہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اٹھے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جیسے اٹھے تو میں نے کہا اللہ کے نبی یہ دودھ پی لی اور آپ نے پیا تو ابو بکر کہتے ہیں اللہ کے نبی پی لیے تو میں خوش ہو گیا کیا لاجک ہے ہم لوگ پی کے خوش ہو جاتے ہیں ابو بکر کیسے خوش ہو گئے
یار غار نے پی لیا تو ابو بکر خوش ہو گئے. ایسا ہوتا ہے, کچھ لوگ یہاں بھی ہیں ہمارے پاس, انہوں کھاتے نہیں, سب کھلاتے رہتے ہیں, ہاں دوسروں کو کھلا کے انہوں خوش ہو جاتے رہے. تو یہ اچھے لوگوں کی کچھ عادتیں ہیں جو دوسروں کو کھلا کے بھی خوش ہوتے ہیں. تو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی نے جب دودھ پی لیا تو میں کیا ہو گیا, میں خوش ہو گیا. اچھی عادت ہے, یہ عادت ڈالنا چاہیے. تو کہتے ہیں اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ابھی ہم لوگ آرام کر لیے ہیں, پھر یہاں سے نکلنے کا ٹائم ہو گیا ہے, چلو نکلتے ہیں. وہاں سے ہم چلے. اس کے بعد ایسا ہوتا تھا کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ردیف تھے. ردیف کے معنی ہیں ایک بائک پر دو آدمی جا رہے ہیں تو پیچھے والے کو کیا بولتے ہیں انگلش میں, پیچھے والے کو, ہاں تو عربی میں بولتے ہیں ردیف, پیچھے جو بیٹھتے ہیں. تو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ذرا بزرگ دکھتے تھے, جو بھی دیکھتے وہ کیا سمجھتے, ابو بکر اللہ کے رسول ہیں, سامنے والے کوئی اور ہیں. تو اللہ کے نبی وہ ابو بکر سے پوچھتے کہ سامنے والے کون ہیں, وہ بولتے ہیں کہ یہ میرے مرشد ہیں اللہ کے رسول. یہ ابو بکر کیا بولتے, یہ مجھے راستہ بتانے والے ہیں. تو لوگ سمجھتے کہ راستہ بتانے والوں سے کیا مراد ہے, گائیڈ ہے, حالانکہ وہ جنت کے گائیڈ. ابو بکر کے بولنے کا مطلب الگ ہوتا, سامنے والے کا پوچھنے کا مطلب, یعنی معاملے کو کنفیڈنٹ, یعنی بھیس, یعنی سکھ, یعنی بالکل چھپے رہ جائے, لوگوں کو معلوم نہیں ہو کہ اللہ کے نبی کون ہے, ابو بکر کون ہے. تو کہتے ہیں تو جب بھی لوگ پوچھتے ہیں جواب دیتے. تو راستے میں ایک اور واقعہ پیش آیا اور وہ ہے ام معبد خزاعیہ. ام معبد خزاعیہ یہ ایک عورت تھی, وہ راستے میں ان کا ٹینٹ پڑتا تھا. وہ عورت ایسی اللہ والی تھی, وہ زمانے میں جاہلیت کے زمانے میں صحن میں بیٹھ جاتی تھی اور رستے سے جو بھی جاتے ان کو کھلاتی پلاتی تھی. بڑی بھاری بھرکم بزرگ عورت تھی, جیسے آج کے زمانے کی کوئی آنٹی ہوتی ہیں تو کہا کہ وہ جو بھی وہاں سے گزرتا اسے کھلاتی پلاتی تھی. یہ لوگ وہاں پہنچے ام معبد کے پاس, تو انہوں نے پوچھا کہ آپ کے پاس کچھ ہے کھانے, وہاں تو دودھ پی کے نکلے تھے, لمبا عرصہ ہو گیا پھر بھوک لگنے لگی. تو ام معبد سے پوچھا کہ آپ کے پاس کچھ ہے, تو ام معبد نے کہا کہ اگر میرے پاس کچھ ہوتا تو آپ کی میزبانی کرتی, قحط کا زمانہ ہے اور گھر کی جو بکریاں ہیں, بکریاں بھی جنگل میں, بکریاں بھی میرے پاس. تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا کہ ایک بکری گھر میں بنی ہوئی, بولا کہ وہاں تو ایک بکری ہے. تو ام معبد نے کہا کہ وہ بکری تو اتنی کمزور ہے, ریوڑ کے ساتھ جا نہیں سکتی تھی اس لیے وہ یہاں ہے. اگر اس بکری میں ذرے بھی طاقت ہوتی تو وہ بھی کیا ہوتی, ریوڑ کے ساتھ چلے جاتی. تو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کہا کہ کیا ہم ٹرائی کر کے دیکھیں اس بکری میں سے دودھ نکلتا ہے کہ نہیں نکلتا ہے. بولا ٹھیک ہے. تو کہتے ہیں کہ انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے. اس گفتگو کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بکری کے تھن پر ہاتھ پھیرا. کون سی بکری, جو ریوڑ کے ساتھ جا نہیں سکتی تھی, کمزور تھی, جس کے تھن میں دودھ نہیں تھا. نبی نے اس پر ہاتھ پھیرا, اللہ کیا نام لیا اور دعا کی, تھن میں بھرپور دودھ اتر آیا. آپ نے ام معبد کے گھر میں ایک برتن تھا, اس برتن میں دودھ سارے گھر والے پیتے تھے, اتنا بڑا وہ برتن لایا اور ام معبد کو پلایا, خود بھی پیے, ابو بکر بھی پیے رضی اللہ عنہ, ام معبد بھی پی لی اور پیٹ بھر پیا. تو سارا برتن پھر بھی دودھ سے بھرا ہے, چھوڑ کر چلے آئے. تھوڑی دیر گزری کہ ان کے شوہر آئے, کیا بولیں گے ہمیں, نوشو بولیں گے, ان کے شوہر آئے. شوہر آنے کے بعد تو اب ان کی جو بکریاں وہ جو ریوڑ میں تھی کمزور تھی, چل نہیں رہی تھی. گھر پہنچے تو برتن میں دودھ دیکھا تو حیران ہو گئے, بولا کہ اتنا سارا دودھ کہاں سے آیا. تو بولا نہیں ہمارے پاس, انہوں نے کہا کہ گھر میں تو کوئی دودھ دینے والی بکری نہیں تھی, اتنا دودھ کہاں سے آیا. تو ام معبد نے بتایا کہ ایک بابرکت آدمی یہاں سے گزرا تھا, اس کا یہ حال تھا,
लेकिन उनके शोहर को मालूम था कि कुरैश एक आदमी को ढूंढ रहे हैं, तो शोहर ने कहा कि शायद ये वही बाबरकत आदमी है जिसको कुरैश ढूंढ रहे हैं। बोला कि उसकी निशानी कैसी है? उम्मे माबद ने निशानी ऐसा नक्शा खींचा जैसे कि वो खुद उनको देख रहे हैं। तो अरबी शायर ने इसको इसमें बयान किया है, जज़ल्लाहु रब्बल अर्श खैर जज़ाइहि रफ़ीक़ैन हला खैमति उम्मे माबदी हुमा नज़ला बिलबिर वर्तहला बिही वफ़लह मिन। यानी एक शेर में उन्होंने पूरा एक नक्शा खींचा उम्मे माबद के घर जो मेहमान आए थे। और दूसरी तरफ क्या हुआ, एक जिन, जिन मालूम नहीं, जिन बोले तो कहाँ रहता, जैसे इंसान है वैसे जिन भी हैं, वैसे अल्लाह ने पैदा किया वमा खलकतुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियाबुदून। एक जिन ये अशआर मक्के में एक तरफ से बोलने लगा, मक्के वाले आवाज़ सुनते थे, किसी को दिखते नहीं देखते नहीं थे, और उसने ये अशआर बोले। तो अस्मा बिनत अबी बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हा कहती हैं कि हमको भी मालूम नहीं था कि अल्लाह के नबी किधर गए, लेकिन हमने आवाज़ सुनी, उम्मे माबद के घर का जिक्र सुना, तो हमको मालूम हुआ कि अल्लाह के नबी मदीने की तरफ गए। कैसे मालूम हुआ अस्मा बिनत अबी बकर को? वो जिन की आवाज़ से उन्होंने पहचाना, और सामने सामने जिन की आवाज़ जा रही थी, दिखता तो नहीं था लेकिन पीछे पीछे लोग जा रहे थे, और मक्के के एक तरफ से निकल गया। उसके बाद आपने पढ़ा हिजरत के वाक़यात में जो मशहूर वाक़या आता है सुराका बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का, कि इनाम के लालच में कैसे उन्होंने पीछा किया, अपनी नौकरानी से बोला कि घोड़ा तैयार रखो, और पीछा करते करते अल्लाह के नबी और अबू बकर तक पहुँच गए। कहते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तिलावत की आवाज़ वो सुन रहे थे, सुराका बिन मालिक, उतने करीब हो गए। अबू बकर बार बार पीछे मुड़ के देख रहे थे लेकिन अल्लाह के नबी देख नहीं रहे थे। और फिर ऐसा हुआ कि जैसे उन्होंने अल्लाह के नबी को पकड़ना चाहा, अबू बकर को पकड़ना चाहा, उनके घोड़े के सामने के पैर ज़मीन में धंस गए। फिर उन्होंने वो तीर निकाला जाहिलियत का कि मुझे जाना है नहीं जाना, तीर ने कहा कि नहीं जाना है, लेकिन फिर कोशिश की, फिर धंस गए। लेकिन तीसरी बार सुराका बिन मालिक को मालूम हो गया कि ये काम गलत है, अल्लाह के नबी सच्चे हैं। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गए, जाकर उन्होंने कहा अल्लाह के नबी मुझे अमान दे दीजिए, हाँ मुझे क्या कीजिए, अमान दे दीजिए। तो कहते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाकर उन्होंने जो अल्फाज कहे, यानी उनको मालूम हो गया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन गालिब होकर रहेगा, तो अल्लाह के नबी से कहा कि अल्लाह के नबी मुझे परवाने अमन दे दीजिए, यानी आप मुझे जब गालिब आ जाएंगे तो मुझे बदला नहीं देंगे इस बात का। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आमिर बिन फुहैरा से कहा कि उनको लिख कर दे दो, उस हालत में सफ़र में हैं, भूखे हैं, असबाब नहीं हैं, उस हालत में भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चमड़े पर लिख कर दिया अमन, जो दिया किस पर लिख के दिया है, चमड़े पर। देखिए अल्फाज हैं, आपने आमिर बिन फुहैरा को हुक्म दिया, उन्होंने चमड़े के एक टुकड़े पर लिखकर मेरे हवाले कर दिया। देखा कभी भी हम लोग क्या करते हैं, कोई भी काम है भाई मैं बिजी हूँ भाई बाद में देखूँ, काम को क्या करते हैं पेंडिंग डालते हैं। लेकिन नबी ने सफ़र की हालत में भी, उस तंदस्ती की हालत में भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चमड़े पर लिखकर उनको अमान दे दिया। तो कहते हैं ये सारा वाक़या बयान करने के बाद कहते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के से मदीने की तरफ रवा दवा हैं। तो बुरैदा असलमी रज़ी अल्लाह अन्हु ये भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गिरफ़्तार करने के लिए निकले थे, इनाम बड़ा था, 100 ऊँट मिलने वाले थे, लेकिन जब पहुँचे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बात किया तो मुसलमान हो गए, उनके साथ उनके 70 आदमी भी मुसलमान हो गए, अल्लाह ताला ने उनको हिदायत दे दी। और इसी तरह रास्ते में ज़ुबैर बिन अव्वाम रज़ी अल्लाह अन्हु ये मदीना पहुँच गए, तिजारत का काफिला लेकर वापस आ रहे थे मुल्क शाम से, अल्लाह के नबी और अबू बकर को देखा तो कपड़ों का तोहफा दिया, सफ़ेद ड्रेस अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिया। सफ़र में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नए नए कपड़े पहन के आ रहे हैं, देखा अल्लाह की रहमत कैसे होती है, नए कपड़े पहन के आ रहे हैं। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दो शुम्बा, फिर दो शुम्बा आए, कौन सा दिन,
दो शुंबा कौन सा दिन? पीर का दिन। फिर दो शुंबे के दिन रबीउल अव्वल का महीना था, आठ रबीउल अव्वल, हाँ आठ रबीउल अव्वल, अल्लाह के नबी सल्लम 23 सितंबर अल्लाह के नबी सल्लम खुबा पहुँचे, वहाँ से कब निकले हैं गार सौर से? 23 को यहाँ पहुँचे हैं, 16 को, कितने दिन हुए आप देखिए, पाँव पे चले हैं या ऊँटनियों पर चले हैं, सहरा की रेगिस्तानी इलाके में चले हैं, खुबा पहुँचे हैं। तो कहते हैं कि जैसे ही खुबा वालों को मालूम हुआ कि अल्लाह के नबी सल्लम मक्के से मदीना आ रहे हैं, तो रोज़ सुबह खुबा वाले निकलते, फजर बाद निकल के देखते अल्लाह के नबी आ रहे हैं, नज़र नहीं आते, दोपहर तक बैठते, फिर वहाँ से वापस अपने घरों को आ जाते। लेकिन जिस दिन ये लोग नहीं निकले, उस दिन एक यहूदी ने अपने घर पर से देख लिया कि सफ़ेद कपड़ों में लोग आ रहे हैं, यहूदी ने देखा, तो देख कर उसने कहा, देखिए उसने आवाज़ लगाया, अरब के लोगों ये रहा तुम्हारा नसीब जिसका तुम इंतज़ार कर रहे थे। ये सुनते ही मुसलमान हथियारों की तरफ दौड़ पड़े और हथियार सज धज कर इस्तकबाल के लिए उमड़ पड़े। वो ज़माने में जैसे आजकल हमारे पास क्या है, सजना बोले तो क्या, आधा घंटा मिरर के सामने ठहरना, बाला इधर उधर कर को, हाँ इधर क्या है, कैसा सजना। वो ज़माने में सजना बोले तो कैसा था, तलवार हाथ में लेना, देखा क्या फ़र्क हो गया, तो आज का और ज़माने का फ़र्क क्या हो गया। वो ज़माने में सजना बोले तो वो तलवार हाथ में लेना, वो शील्ड ले लेना और सर पर वो टोपी लगा लेना, उसे सजना बोलते। तो सहाबा सच के पूरे तैयार हुए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस्तकबाल करने के लिए, और सहाबा सारा मदीना नारे तकबीर की आवाज़ से खुबा, अभी तो खुबा पहुँचे हैं, सारा खुबा का वो इलाका बनू औफ का इलाका नारे तकबीर से गूंज उठा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आ रहे हैं। तो कहते हैं उरवा बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का बयान है कि लोगों से मिलने के बाद आप उनके दाहिनी जानिब मुड़े और बनी अम्र बिन औफ जो महल्ला खुबा का था वहाँ तशरीफ़ लाए। अभी तो खुबा जाना बड़ा आसान है, हमारे ज़माने तक भी नहीं था, अभी तो पैदल चलने का रास्ता बनाएं मदीने से खुबा, क्या बोलते हो पैदल चलने के रास्ते, बड़ा एक रोड, वहाँ कोई कार नहीं चलेगी, कोई चीज़ नहीं, बस लोग पैदल चलें, माशाल्लाह बहुत आसानी के साथ। हाँ अभी तो वही रास्ता बना है, चारों तरफ लेटे हैं आप, मज़े करते खाते पीते, थोड़े देर में आप मदीने से खुबा पहुँच जाते हैं। तो कहते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस्तकबाल के लिए सारे लोग जमा हो गए, और कहते हैं यही हाल मदीने में भी था। और इधर कहते हैं कि अली बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाहु अन्हु, अली बिन अबी तालिब को अल्लाह के नबी ने कहाँ सुलाया था, अपने बिस्तर पे सुलाया था। तो 3 दिन के बाद अली रज़ी अल्लाहु तआला मक्के से निकल कर जो लोगों की अमानतें थीं वो वापस करके मदीने का रुख किया, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुबाही में मौजूद थे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हज़रत अली भी आ गए। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुबा में कितने दिन रहे, बाज़ लोगों ने कहा 4 दिन, 4 दिन मतलब पीर मंगल चारशुंबा जुमेरात, ये 4 दिन सही, इसलिए कि खुबा में थोड़ी दूर आप जाएंगे तो एक मस्जिद है मस्जिदुल जुमा, आज भी वो मस्जिद है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ एक मस्जिद बनाई नमाज पढ़ी, तो जुमा आ गया था, आज भी वो मस्जिद उसी नाम से है मस्जिदुल जुमा। तो कहते हैं तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले खुबा की मस्जिद मस्जिद बनाई, जिसके बारे में कुरान ने कहा उसी से आदत तकवा, तकवे पर जिसकी बुनियाद रखी गई। अलग अलग इख्तलाफ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितने दिन खुबा में रहे, किसी ने कहा 11 दिन, किसी ने कहा 4 दिन, किसी ने कहा 24 दिन, अलग अलग बातें हैं, अल्लाह बेहतर जानता है। उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने में दाखिल हो रहे हैं, मदीनतुर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने में दाखिल होने से पहले मदीने का नाम क्या था, यथरब, क्या था, यथरब,
अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसे ही दाखिल हुए मदीनतुर रसूल सिटी ऑफ प्रॉफिट, हाँ होली सिटी बन गया। कहते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने में दाखिल हो रहे हैं और मदीना सारा खुशी से धूम उठा है, अंसार की बच्चियाँ खुशी से नगमे गा रही हैं। अशरक अल-बदर अलैना मिन सनियातिल वदाई वजब अश-शुक्र अलैना मा दआ लिल्लाहि दाई ايها المبعوث فينا جئت بالامر المطاع, यानी अशआर गा रही हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे पास आए हैं। अंसार के लोग जो मदीने के थे गरीब थे लेकिन अंसार के लोग भले गरीब थे लेकिन हर अंसारी की ख्वाहिश थी कि अल्लाह के नबी उसके घर में मेहमान बने। सारे लोग चाह रहे थे कि अल्लाह के नबी मेरे घर आए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐसा करो मेरी ऊँटनी की नकील छोड़ दो, फ़इन्नहा मामूरा, मेरी ऊँटनी जहाँ बैठेगी हम उसके घर चले जाते हैं। तो कहते हैं यह अल्लाह की तरफ से अल्लाह का हुक्म लेकर चलती है, तो ऊँटनी मुसलसल चलती रही, कोई रस्सी खींच के ले जा नहीं रहा था, चलती रही और उस मुकाम पर पहुँच कर बैठ गई जहाँ आज मस्जिद नबवी। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नीचे नहीं उतरे, ऊँटनी से नीचे नहीं उतरे, यहाँ तक कि वो उठकर थोड़ी दूर गई, फिर उठी ऊँटनी, उठ के थोड़ी दूर गई, फिर मुड़कर पीछे पलट आई और अपनी पहली जगह बैठ गई। और उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नीचे तशरीफ़ लाए और वो आपके ननिहाल का महल्ला था बनू नज्जार, आपके अम्मी का महल्ला था। और ये ऊँटनी के लिए सिर्फ़ अल्लाह ताला की तौफीक थी कि अल्लाह ताला को यही मंजूर था कि आप नानी के महल्ले में क़याम करें। बच्चों को सबसे ज़्यादा प्यार किससे होता, नानी से दादी से, दादी नानी से, इसलिए कि सबसे पहले गोद कौन लेती है, नानी ही लेती, नानी के पास ही बच्चे रहते हैं। नानी के घर जाना का तो बच्चों को चार पर्रा आ जाते, वो दादी के घर आना है तो 10 बार सोचते, एक फितरी चीज़ है बच्चों के पास, उसे हम लोग कुछ नहीं कर सकते, तो एक फितरी चीज़ बच्चों के पास होती है। तो कहते हैं कि यहाँ भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो ऊँटनी जहाँ बैठी है कहाँ बैठी है, ननिहाल में बैठी है, नानी की, इसमें अल्लाह की तौफीक थी, अल्लाह ताला की तौफीक थी। तो कहते हैं कि बनू नज्जार के लोगों ने अपने घर ले जाने के लिए, अब जो वो लोग अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ननिहाल के लोग आए थे, बोला अल्लाह के नबी ऊँटनी तो यहाँ बैठी है, चलिए हम चलते हैं। तो लेकिन अबू अय्यूब अंसारी रज़ी अल्लाहु अन्हु, आपने सुना होगा अबू अय्यूब अंसारी रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऊँटनी का जो कजावा था सीट, वो उठा लिया। अब बोले अल्लाह के नबी मैं कजावा ले जा रहा हूँ, आप आइए। अल्लाह के नबी ने क्या कहा, आदमी अपने कजावे के साथ होता है, मेरा कजावा वो ले जा रहा है, मुझे उन्हीं के साथ जाना है। अगर कोई किसी का बैग ले चले जाए आदमी क्या करेगा, अरे मेरा बैग ले जा रहा है, मुझे जाना है उसी के साथ। तो कहते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया आदमी अपने कजावे के साथ, अब मुझे तो उसी के साथ रहना है। तो सही बुखारी में है अबू अय्यूब अंसारी रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु ने कहा अल्लाह के नबी आपकी ऊँटनी यहाँ बैठी है, सबसे करीब यहाँ मेरा घर है, देखिए ये मेरा घर है, यहाँ मेरा दरवाज़ा है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ अबू अय्यूब अंसारी रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु से कहा चलो ऐसा करो कि मेरे लिए कैलूले का इंतज़ाम करो, कैलूला यानी दोपहर के वक्त थोड़ी देर आराम करना, शैतान कैलूला नहीं करता है। अच्छी बात है, जोहर के बाद खाना खाने के बाद अगर आप पास इतना टाइम है 10 मिनट्स 5 मिनट आप थोड़ी देर सुस्ता लें तो उससे बहुत एनर्जी आती है, आदमी काम करने में ताकत आती है, तो उसे कैलूला सुन्नत है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि कैलूला का इंतज़ाम करें। तो चंद दिन बाद ऐसा हुआ आपकी ज़ौजा उम्मुल मोमिनीन हज़रत सौदा रज़ी अल्लाहु अन्हा और आपकी दोनों बेटियाँ हज़रत फ़ातिमा हज़रत उम्मे कुलथूम और इसी तरह उसामा बिन ज़ैद उम्मे ऐमन ये सारे के सारे मक्के से वापस आ गए और सबको अब्दुल्लाह बिन अबी बकर रज़ी अल्लाहु अन्हु साथ लेकर आए और साथ साथ अपनी बहन आयशा रज़ी अल्लाहु ताला अन्हा को भी लेकर आए। शादी तो हो गई थी लेकिन शादी ये तो वो
रुखसती तो नहीं हुई थी, तो लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक बेटी थी ज़ैनब, जो अबिल आस के साथ रह गई थी, वो बहुत देर से पहुंची, बाकी सारी बेटियां आ गईं। वो जंगे बद्र के बाद तशरीफ़ ला सकी, वो जंगे बद्र के बाद ही वो बेटी आपके पास आ सकी। आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का बयान है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना तशरीफ़ लाए। एक चीज़ अब भी है, आज भी जब हम मदीना जाते हैं तो थोड़ा तबीयत क्या होती है, बुखार आता है, थोड़ी तबीयत ये होती है, तो यहाँ भी ऐसे ही हुआ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अबू बकर जब मदीना आए तो बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को बुखार आ गया, बुखार आ गया। मैंने उनकी खिदमत में हाज़िर होकर फरमाया, हज़रत आयशा ने पूछा अब्बा से, अब्बा क्या हाल है, अबू बकर से पूछा कि क्या हाल है, और बिलाल से पूछा कि बिलाल क्या हाल है। तो फरमाती हैं कि जब हज़रत अबू बकर को बुखार आता तो ये शेर पढ़ते, यानी आदमी जब कमज़ोर हो जाता है तो उसे अपना बस्ती याद आता, अपना गांव याद आता। अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को जब बुखार आता है तो मक्का याद आता, आहा वो मक्का, मेरी वो वादियाँ, अब हमारे क्या बोलेंगे, आहा हमारा पटालम, वो रोड, मेरा वो ट्रिप्लिकन, मेरा रायपेटा, मेरा चेन्नई, कैसा बोला कि आदमी जहाँ भी जाए लेकिन क्या याद करेगा, अपना वो जहाँ वो पैदा हुआ, जहाँ पढ़ा लिखा, उस चीज़ को याद करेगा जहाँ वो पढ़ता है। कुछ यादें होती हैं, कुल्लु मरीइन मुसब्बिहुन फी अहलिही वल मौतु अदना मिन शिराकिन अलिही अला लैत शारी, हाय काश, हाय काश मैं, जैसे कहते हैं, मैं कभी वहाँ जा सकूँ, वो लहलहाती घास जो मक्के की है मैं देख सकूँ, और वो मजन्ना का वो बाज़ार मैं वहाँ जा सकूँ, वहल यब्दून अली शामतुन व तुफैलु, और शामा और तुफैल की पहाड़ियाँ क्या मुझे नज़र आएंगी, वो तो मक्के की पहाड़ियाँ थी, दिल तड़पता था। तो आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा कहती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर होकर मैंने बताया कि अबू बकर मक्के को याद करते हैं, मक्के के उस जगहों को याद करते हैं, और जो कुछ वबा है मदीने में, जो बुखार है, जो चीज़ें हैं, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दुआ करने की दरख्वास्त की, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ किया, या अल्लाह यहाँ के सा और मुद में, गल्ले के पैमानों में बरकत अता फरमा, और मदीने का बुखार जुहफा में मुंतकिल कर, यानी बाहर मदीने के बाहर जंगली इलाके में, वहाँ जहाँ कोई नहीं बसता था वहाँ मुंतकिल कर दे। अल्लाह ताला ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ सुन ली और वहाँ के हालात बदल गए। तो यहाँ तक जो बातें हमने पढ़ी हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का एक चैप्टर ख़त्म होता है, एक चैप्टर ख़त्म होता है, और ये पूरा मक्की दौर है। ये पूरा कौन सा दौर है, मक्की की पूरे हालात हम, अल्लाह का फ़ज़ल है, हम ख़त्म कर चुके हैं। एक दूसरी ज़िंदगी हमारे साथ है, मदनी ज़िंदगी। अब मदीना आए, मदीना आए हैं, अब वो अयूब के घर मेहमान हैं, बच्चे, अब आयशा भी आ चुकी हैं, बच्चियां भी आ चुकी हैं, अब इस मदीने के माहौल में क्या कुछ पेश आता है। वहाँ की पूरी ज़िंदगी तीन मरहलों पर तकसीम होती है, मक्की की पूरी ज़िंदगी तीन कैटेगरीज पर उसकी तकसीम होती है। इंशाअल्लाह कल के दर्स में हम सुनते हैं, कल हमारे पास 27वीं ताखरात है, तो एक बात हमेशा दिमाग में रखें कि 27वीं ताखरात थी लैलतुल क़द्र, तो ऐसा हम लोग समझते हैं, ये समझना भी गलत है, समझना भी गलत है। हाँ, बाज़ वही इब्ने काब ने कहा कि मैं कसम खा कर कहता हूँ कि 27वीं ताखरात थी ताखरात, लेकिन ताखरात बदलते रहती, कभी 27, कभी 25, कभी 29, कभी आज भी आ सकते, लेकिन हम अल्लाह से दुआ करते रहें। और एक आखिरी बात जो मैं सारे अहबाब से कहता हूँ, भले वो किसी के माँ बाप हों या खुद नौजवान हों, तो मुझे कभी डर भी लगता है, 27 जब भी आती है डर भी लगता है कि पता नहीं किसकी मौत की खबर सुनने को मिले, तो आप एहतियात करें, आप एहतियात करें, अल्लाह अल्लाह इस बात का हद कर लें कि कल के दिन आप गाड़ी का इस्तेमाल ना करें, और अपने जो भी दोस्त हैं, अहबाब हैं, उनसे कहें कि वो इस चीज़ से दूर रहें, ये इबादत के लिए है, ये रातें सड़कों पर फर्राटे मारते हुए घूमने के लिए नहीं, जिसका अंजाम बहुत ख़तरनाक होता है,
बहुत बहुत ख़तरनाक होता है। अल्लाह ने ज़िंदगी दी है, उस ज़िंदगी की हिफाज़त करें। अल्लाह ने कुछ करने का काम दिया है तो दीन की खिदमत करें, अल्लाह ताला आपसे दीन की खिदमत लेगा। तो इसकी सबसे बड़ी जिम्मेदारी वालिदैन पर आयद होती है। बेटे की मोहब्बत में गाड़ी की चाबी दे देना और बेटे की मोहब्बत में सब कुछ कर देना, बाद में रोते बैठना, इससे बेहतर है कि आप कंट्रोल करें, बेटे को कंट्रोल करें। और बच्चे भी इतने ज़िद्दी हो गए हैं, बाप का कंट्रोल भी ख़त्म हो गया है। बाप चाहकर भी बच्चों को कंट्रोल नहीं कर सकता, बच्चे बाप को कंट्रोल करते हैं। आज ये फैक्ट, यही ज़माना होता है। लेकिन कुछ भी हो, इनको वो कंट्रोल करें, वो इनको कंट्रोल करें, लेकिन नतीजा हम देखते हैं, नतीजा हम देखते हैं। तो मैं सारे अहबाब से गुजारिश करता हूँ कि आप और हम सब दूर रहें और अपने जो भी दोस्त अहबाब हैं, फ्रेंड्स हैं, सबको अवेयरनेस दें, शऊर दिलाएँ कि ये चीज़ हमारे अखलाक में से नहीं है। अल्लाह ताला हम सबको तौफीक दे। आमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।